कि जगपालक ने घूम घूम कर वन जाकर परवास किया, कहीं मिले फल फूल बहुत और कभी नित्य उपवास किया। वापस लौटे अवधपुरी तो उनको वो ही राज्य मिला। पर जग जननी माँ सीता को फिर से ही वनवास मिला। और कहना चाहूंगा कि अक्सर लोग भूल जाते हैं, हम किसी के साथ कितना भी अच्छा करें पर भूल जाते हैं कि हम लोगों को अक्सर हंसाते रहे, लोग हमको ही अक्सर रुलाते रहे, और याद करते गए हम हर शख्स को, लोग हमको ही अक्सर भुलाते रहे। और कहना चाहूँगा कि बीमारी थी नहीं लेकिन बहाना ढूंढने निकले, दोपहरी में परिंदों का ठिकाना ढूंढने निकले, और उस दीवानेपन की सारी हदें तोड़ दी हमने, जरूरत थी दुआओं की फसाना ढूंढने निकले। और एक दो मुक्तक और रखता हूँ आप सभी के बीच में, एक छोटा सा गीत है उसे रख के फिर अपना स्थान लूंगा। कि याद तेरी मुझे अब सताने लगी, वेदना सुप्त थी अब जगाने लगी। और पहला बंद रखता हूँ कि साथ दोगे सदा यह वादा करो, दीप जलता रहे नेह मन से करो, बात छोटी मगर कुछ बड़ी हो गई, बात छोटी मगर कुछ बड़ी हो गई, आईना वो मुझे यूं दिखाने लगी, याद तेरी मुझे अब सताने लगी, वेदना सोप्त थी अब जगाने लगी। और दुर्देव अंक सुनिएगा कि गलतियां जो हुई वो बता दो मुझे, नींद में हूं अगर तो जगा दो मुझे। ओ तुम बदल सी गई मौसमों की तरह, छोड़ कर क्यों मुझे घर बसाने लगी, याद तेरी मुझे अब सताने लगी, वेदना सुप्त थी अब जगाने लगी। और गीत का अंतिम अंत सुनिएगा कि प्यार में सब हदें टूट जैसी गई, डोर रिश्तों की थी टूट कैसे गई, और याद के पल हंसी मैं संजोता रहा, प्यार के खत हंसी वो जलाने लगी, याद तेरी मुझे अब सताने लगी, वेदना सुप्त थी अब जगाने लगी। और अंतिम में चार पंक्तियां पढ़ता हूँ कि जीवन में जितना संघर्ष होता है उतना ही निखार आता है। कि जितनी बारिश होती उतना सूरज तपता है, जितना जलता दीपक उतना ही तम हरता है, अवरोधों को तोड़ उन्हीं से बढ़ना सीखा है, हर अंधड़ के बाद पेड़ का रंग निखरता है। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।